Assalamu alaikum, dear student. Welcome to my channel, Maths with Basharat. Today we are going to discuss nature of roots of quadratic equations. Very, very important topic. So nature of root के लिए हमें सबसे पहले जो चीज find करनी है, that is discriminant. क्या करेंगे जी? Discriminant find करेंगे, which is equal to b square minus 4ac. ये वही वैल्यू है जो आपने फार्मूला, अगर क्वाड्रेटिक फार्मूला ज़हन में है, जिसको हम x इक्वल टू माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट बी स्क्वायर माइनस 4ac डिवाइडिंग बाय 2a लिखते हैं। ठीक है ना? तो उसमें अंडर रूट के अंदर जो वैल्यू लिखी हुई है वो क्या है? बी स्क्वायर माइनस 4ac विच इज कॉल्ड डिस्क्रिमिनेंट। तो ये हमें नेचर ऑफ रूट बताती है, मतलब जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है उसके रूट्स किस तरह के आएंगे। नेचर ऑफ रूट्स का मतलब ये है कि उसके रूट्स जो हैं वो रैशनल होंगे, इर्रेशनल होंगे, ठीक है, इमेजिनरी होंगे, रियल होंगे, क्या होंगे, ये हमें जो है डिस्क्रिमिनेंट बताता है। यानी विदाउट कैलकुलेशन हम इसको फाइंड कर सकते हैं कि व्हाट टाइप ऑफ रूट्स क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। ओके, सो वी नो दैट टू रूट्स ऑफ द इक्वेशन, कोई भी यानी क्वाड्रेटिक इक्वेशन को जब भी सॉल्व करेंगे आपको दो रूट्स उसके मिलेंगे, दो रूट्स उसको मिलेंगे। आपने अभी तक देखा है कि हमने चाहे इसको फैक्टराइजेशन से करें या उसको कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड से करें या उस पे फार्मूला यूज करें, ये क्वाड्रेटिक फार्मूला यूज करें, सो वी विल हैव टू रूट्स। अब वो दो रूट्स कैसे होंगे? इक्वल होंगे, अनइक्वल होंगे, या रैशनल होंगे, इररेशनल होंगे? दैट डिपेंड अपॉन व्हाट? डिस्क्रिमिनेंट, वैल्यू ऑफ डिस्क्रिमिनेंट। ठीक है, ये जो अंडर रूट के अंदर वैल्यू लिखी हुई है। So nature of these roots depend on the value of expression b square minus 4ac, which is called the discriminant and the quadratic equations. So nature of roots through discriminant b square minus 4ac. So there are four types. I make it four types, but in some books there are three types. So when a, b, c are rational numbers. So first case, if b square minus 4ac greater than 0 and is a perfect square, मतलब पॉजिटिव आंसर है लेकिन परफेक्ट स्क्वायर है। अब परफेक्ट स्क्वायर से क्या मुराद है? मतलब ऐसे नंबर जिनको आप स्क्वायर फॉर्म में लिख सकते हैं। 1 को आप 1 स्क्वायर लिखें तो 1, 4 को आप 2 स्क्वायर फॉर्म में लिख सकते हैं। इसी तरह 9 है, 9 को आप 3 स्क्वायर लिख सकते हैं और 16 को 4 स्क्वायर की फॉर्म में लिख सकते हैं। तो यानी ये वो नंबर्स हैं, ये मैंने इधर से एग्जांपल में शामिल भी कर दिए कि 1, 4, 9, 16, 25 एटसेट्रा। सो दीज आर द नंबर्स व्हिच कैन बी रिटन इन अ परफेक्ट सेंस। यानी ये नहीं है कि यही सिर्फ हैं, इनके अलावा भी आगे हैं, आगे भी बहुत सारे, मतलब 36 है, 49 है, तो 81 है, ठीक है, आगे भी बहुत सारे नंबर्स हैं व्हिच आर परफेक्ट स्क्वायर। व्हिच आर परफेक्ट स्क्वायर मतलब ये उनको आप स्क्वायर फॉर्म में लिख सकते हैं। ठीक है, अगर यानी कि डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू इन नंबरों में से हो, परफेक्ट स्क्वायर हो, पॉजिटिव हो, बट इन अ परफेक्ट स्क्वायर फॉर्म, ये आंसर हो 1 हो, 4 हो, 9 हो, 16 हो, 25 हो, 36 हो, 49 हो, 64 हो, 81 हो, 100 हो, ठीक है, तो फिर उसके रूट्स क्या होंगे? देन द रूट्स आर रैशनल, रैशनल नंबर होंगे, एंड व्हाट? अनइक्वल होंगे। अभी बताया कि दो रूट्स होंगे। कितने रूट्स? दो। क्वाड्रेटिक इक्वेशन के हमेशा दो रूट्स होते हैं और वो दोनों रूट्स क्या हैं? अनइक्वल है, मतलब एक जैसे नहीं आएंगे, दो आंसर आएंगे लेकिन दोनों के दोनों डिफरेंट आंसर होंगे, डिफरेंट आंसर होंगे, रैशनल होंगे और अनइक्वल होंगे। ये फर्स्ट केस है कि डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू ग्रेटर देन 0 हो। अब दूसरा केस वही पॉजिटिव है, b स्क्वायर माइनस 4ac ग्रेटर देन 0 एंड इज नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर, मतलब इन नंबरों के अलावा कोई हो, इन नंबरों के अलावा कोई आंसर हो, परफेक्ट स्क्वायर में ना हो। कौन से नंबर्स? जैसे देखें 2, 3, 5, 6, 7, 8, यानी ये वो नंबर्स हैं जिनको आप स्क्वायर फॉर्म में नहीं लिख सकते। 2 को भी आप 2 किसी का स्क्वायर नहीं है, 3 का किसी का स्क्वायर नहीं है इक्वल टू 3, 5 भी किसी के स्क्वायर नहीं आता, मतलब कोई नंबर का स्क्वायर करें और 5 आंसर आ जाए, ये नहीं है।
तो ये दोनों कैटेगरी में क्या है, ग्रेटर देन 0 है. इन वन केस इट इज परफेक्ट स्क्वायर एंड इन सेकंड केस नॉट परफेक्ट स्क्वायर. वैल्यू ऑफ डिस्क्रिमिनेंट इज नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर. तो जब वैल्यू ऑफ डिस्क्रिमिनेंट नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर हो, इस तरह के आंसर हो, तो फिर क्या फर्क होगा रूट्स में. यहाँ तो है ना कि जब परफेक्ट हो तो रैशनल है और अनइक्वल है, लेकिन जब परफेक्ट स्क्वायर नहीं है तो फिर क्या है, इर्रेशनल. इर्रेशनल मतलब वो स्क्वायर रूट में ही रहेंगे, उनका स्क्वायर रूट रिमूव नहीं होगा. एंड अनइक्वल, अनइक्वल तो होंगे, यानी दोनों जो रूट्स आएंगे वो अनइक्वल, दोनों केसेस में अनइक्वल होंगे. बट इन फर्स्ट केस इट इज रैशनल एंड इन सेकंड केस दिस इज irrational. Irrational. Okay, now we move to the third step. क्या है थर्ड स्टेप? इफ b स्क्वायर माइनस 4ac इक्वल टू 0, अगर वैल्यू ऑफ डिस्क्रिमिनेंट 0 हो जाए तो then the roots are rational and equal. ऐसी सूरत में जो रूट्स आपके आएंगे वो इक्वल होंगे. यही एक केस है जिसमें रूट्स इक्वल आएंगे, अदरवाइज बाकी तो जितने भी केसेस हैं सब में रूट्स अनइक्वल हैं, अनइक्वल रूट्स हैं. ठीक है, अनइक्वल रूट्स है. लेकिन ये अगर डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू इक्वल टू 0 हो जाए तो रूट्स इक्वल हो जाते हैं. तो चौथा केस है, इफ b स्क्वायर माइनस 4ac लेस देन 0, नेगेटिव आंसर. डिस्क्रिमिनेंट का आंसर नेगेटिव होगा. आपको पता है जब डिस्क्रिमिनेंट का आंसर नेगेटिव मतलब स्क्वायर रूट के अंदर नेगेटिव वैल्यू आ रही हो तो वो फिर रियल नंबर नहीं रहता, क्या हो जाता है, कॉम्प्लेक्स. कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट. ठीक है, इमेजिनरी नंबर आ जाते हैं. ठीक है, तो ये चार केसेस हैं जी कि हमें, यानी कि दीज आर द 4 पॉसिबल आंसर्स ऑफ डिस्क्रिमिनेंट. 1, it may be perfect square, positive, but perfect square roots are rational. And if b square minus 4 is greater than 0 and not a perfect square, roots are irrational. Look at the difference. First is rational and second is irrational. And if value of discriminant is equal to 0, 0 हो जाए तो क्या, rational. लेकिन equal, पहले में भी rational है लेकिन वहां unequal है, unequal है, लेकिन यहाँ रैशनल एंड इक्वल. और अगर लेस देन 0 है तो फिर इमेजिनरी है. ये तो सबसे डिफरेंट है. क्लियर जी? आइए इसकी कुछ एग्जांपल करते हैं एक्सरसाइज से. एक्सरसाइज 2.1. सो आई हैव टेकन दिस एक्सरसाइज फ्रॉम फेडरल बोर्ड बुक. तो फेडरल बोर्ड के स्टूडेंट के लिए तो कोई मसला नहीं है, तो बाकी भी समझ लेंगे. असल मैथ्स जो है ना, ये कंसेप्ट अपने क्लियर करने की जरूरत है. जिसके कंसेप्ट क्लियर है तो वो किसी भी बुक में से किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकता है. फाइंड द डिस्क्रिमिनेंट. अब डिस्क्रिमिनेंट फाइंड करने के लिए हमने क्या करना है जी कि a की वैल्यू, b की वैल्यू, c की वैल्यू जी. तो देखें a क्या है, 2. a इज द कोएफिशिएंट ऑफ x स्क्वायर, यानी कि x स्क्वायर के साथ जो कुछ लिखा है वो a होता है, और x के साथ जो कुछ भी है दैट इज कॉल्ड b. और c इज अ कांस्टेंट, c इज अ कांस्टेंट वैल्यू, कांस्टेंट वैल्यू. ठीक है, मतलब अगर आगे पीछे लिखे हुए हैं तो ये नहीं है कि आप पहले को a और दूसरे को b से, आप तरतीब देंगे x square, x and constant, then you can write the values of a, b and c. a, b and c. देखें, लिखें जी, a की वैल्यू लिखेंगे हम इसके साथ कंपेयर करते हुए. देखें a कंपेयर किया, x स्क्वायर के कोएफिशिएंट को कंपेयर कर रहे हैं. a इक्वल टू 2. नाउ वी कंपेयर द कोएफिशिएंट ऑफ x. b इक्वल टू 3 एंड c इक्वल टू -1. वेरी गुड, किसको शाबाश. a इक्वल टू 2, b इक्वल टू 3, c इक्वल टू -1. अगर आपने ये लिख लिए हैं तो ये शाबाश आपके लिए है. ठीक है, अगर आपको पता है, यानी कि मेरे बताने से पहले अगर आपने नोट कर लीजिए कि a की वैल्यू 2 है, b की वैल्यू 3 है, c की वैल्यू -1 है, तो देन गुड. अब हम डिस्क्रिमिनेंट फाइंड करेंगे. क्या है वो डिस्क्रिमिनेंट का फार्मूला, जहन में रिकॉल करें और फिर मुझे बताएं जी क्या है. ठीक, सो डिस्क्रिमिनेंट इक्वल टू b स्क्वायर माइनस 4ac. अब b की वैल्यू 3, a 2, c -1. अब इनको रिप्लेस करेंगे, b को रिप्लेस करेंगे किसके साथ, 3, and a replace with 2 and c with -1.
ओके जी, 3 स्क्वायर माइनस 4 इंटू 2 इंटू माइनस 1, 3 स्क्वायर क्या होता है? हाँ, अब कैलकुलेटर नहीं उठा लेना, ठीक है। सो 3 स्क्वायर मीन 3 multiply with itself 2 times, 3 times 3, 3 3s are 9, minus into minus plus 4 times 2 equal to 8, 9 plus 8, what is this? 17. So value of discriminant is 17. क्या ये पॉजिटिव तो है, लेकिन क्या ये परफेक्ट स्क्वायर है? क्या नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर? ठीक है, तो 17 इज नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर, ये किसी नंबर का स्क्वायर में नहीं आता। ठीक है, कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जिसका स्क्वायर करें तो 17 आ जाए। तो 17 इज नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर। जब ये नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर है तो फिर रूट्स क्या हुए, रैशनल या इररेशनल? अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि अगर ये नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर, वैल्यू ऑफ डिस्क्रिमिनेंट नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर, तो देन रूट्स आर इर्रेशनल हो जाएंगे। रूट्स इसके जो है वो क्या हो जाएंगे, इर्रेशनल। ठीक है, ये वैल्यू, यहाँ हमने सिर्फ डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू बतानी है, इसलिए मैंने उसके साथ लिखा नहीं है कि ये रैशनल है या इर्रेशनल। लेकिन वैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि जैसे वैल्यू ऑफ डिस्क्रिमिनेंट 17 आ गई, अगर वो यहाँ लिखता जी कि फाइंड द नेचर ऑफ रूट्स, देन वी हैव टू डू इट। ठीक है, कि नेचर ऑफ रूट्स क्या है, रैशनल है इर्रेशनल है। ठीक है, फिर जो भी होता है हम उसको बताते हैं, अभी यहाँ तो जरूरत नहीं है। तो 6x स्क्वायर माइनस 8x प्लस 3 इक्वल टू 0, ये ए बी सी की वैल्यू क्या है? ए इक्वल टू 6, कंपेयर करने जा रहे हैं। कंपेयर किसके साथ कंपेयर करेंगे? सो वी कंपेयर विद ax स्क्वायर प्लस bx प्लस c इक्वल टू 0। तो यहाँ लिखेंगे जी a इक्वल टू 6, b इक्वल टू माइनस 8, c इक्वल टू 3। So a6, b minus 8, c equal to 3. ओके, कंपेयर करते हुए हमने एक्स स्क्वायर के दोनों साथ, एक्स स्क्वायर के यहाँ 6 है, यहाँ एक्स स्क्वायर के साथ a है, यहाँ x के साथ b है, यहाँ x के साथ क्या है जी, -8, और c इक्वल टू 3। a6 b minus 8 c 3। डिस्क्रिमिनेंट, अब डिस्क्रिमिनेंट क्या है? b स्क्वायर माइनस 4ac। याद रखना पड़ेगा कि डिस्क्रिमिनेंट किसको कहते हैं, इसलिए शुरू में मैंने आप लोगों को बताया कि डिस्क्रिमिनेंट क्या है। तो b स्क्वायर माइनस 4ac, वैल्यू प्लेस करें, b की वैल्यू क्या है, -8, -8, 4 -4, a रिप्लेस विद 6 एंड c रिप्लेस विद 3। तो यहाँ हम इनको बदल देते हैं जी, b को बदल दिया -8 के साथ, a चेंज विद 6 एंड c चेंज विद 3। तो -8 स्क्वायर क्या हुआ? तो -8 स्क्वायर, अब इसको बाज बच्चे जो है ना वो माइनस की मिस्टेक करते हैं, यहाँ वो -64 लिख देते हैं, जो कि गलत है। जब भी पावर में इवन नंबर हो, जैसे 2 इवन है, 4 इवन है, 6 8 10, यानी कि जब भी एक्सपोनेंट में इवन हो, एक्सपोनेंट इवन हो, तो हम आंसर हमेशा पॉजिटिव होता है, इररिस्पेक्टिव ऑफ बेस, वेदर इट इज नेगेटिव और पॉजिटिव। जैसे यहाँ नेगेटिव है, बेस नेगेटिव है, लेकिन जब आप इसका स्क्वायर करेंगे तो इट चेंज इनटू प्लस। अब 8 8 are 64 एंड यहाँ हम इनको मल्टीप्लाई करेंगे जी, 4 6 are 24 एंड 24 3 are 72। So 64 minus 72, 64 minus 72, तो सब्ट्रैक्ट करेंगे आंसर -8। तो ये दिस इज द वैल्यू ऑफ डिस्क्रिमिनेंट। ये क्या है जी, वैल्यू ऑफ डिस्क्रिमिनेंट। अब डिस्क्रिमिनेंट क्या होता है, नेगेटिव आ गया, तो नेगेटिव का मतलब क्या है, यहाँ आल्दो कि हमें नेचर ऑफ रूट नहीं बताने, लेकिन फिर भी दिमाग को खर्च कर लो नहीं यार, क्या फर्क पड़ता है। क्या है, -8 है, तो रूट्स क्या होंगे जी, इमेजिनरी रूट्स होंगे। ठीक है, लेस देन 0 है, लास्ट केस है, मतलब लेस देन 0 के लिए। Clear? So this is the way to find how to find the discriminant. First, we mark a, b, c by comparing the equation, given equation with ax square plus bx plus c.
और फिर उसमें वैल्यू प्लेस करें और फाइनली फाइंड करें डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू। ठीक है, now here we find the nature of roots, nature of roots फाइंड करेंगे। यानी कि यहाँ हम बताएंगे किसको बताएंगे, क्या बताएंगे ई के नेचर ऑफ रूट्स क्या है। मतलब डिस्क्रिमिनेंट तो हम फाइंड करेंगे, लेकिन डिस्क्रिमिनेंट के साथ फिर हम डिक्लेयर भी करेंगे कि ये रूट्स जो आ रहे हैं हमारे पास वो क्या है, क्या वो रैशनल है, इररेशनल है, ठीक है, रियल है, इक्वल है, अनइक्वल है, इमेजिनरी है। ये हम चीजें बताएंगे जब आप रूट्स उसके फाइंड कर लेंगे तो फिर ये हम बताएंगे जी। आएंगे ज्यादा हम प्रेस नहीं करते। एक्स स्क्वायर माइनस 23x प्लस 120 इक्वल टू 0। देखिए यहाँ हमने पहले तो नेचर ऑफ रूट बताना है, फिर उसको वेरीफाई भी करना है, उसको सॉल्व करके हमने वेरीफाई भी करना है। अब इसमें देखिए एक्स स्क्वायर माइनस 23x प्लस 120 ए बी सी की वैल्यू बताएं। हाँ जी बताएं, कान में बता दें अगर सबके सामने नहीं बताना तो। ठीक है, ओके, a इक्वल टू व्हाट 1, b इक्वल टू, b इज द कोएफिशिएंट ऑफ x 23, नहीं माइनस 23, माइनस को साइन को नहीं भूलना, माइनस साइन जब होगी तो लिखेंगे वरना आपके नंबर गए माइनस। c इक्वल टू 120, c इक्वल टू 120। तो कंपेयर करते हुए जी हमने लिख दिया a इक्वल टू 1, b इक्वल टू माइनस 23, c इक्वल टू 120। What is discriminant? b square minus 4ac. Here we replace b with minus 23, a with 1 and c with 120. Replace कर दीजिए, minus 23 स्क्वायर करेंगे, इसका 4 into 120 करेंगे जो कि 480 हो गया, और ये 529 है। देखिए पॉजिटिव हुआ है, माइनस है ना लेकिन ऊपर स्क्वायर है। स्क्वायर मतलब पॉजिटिव, स्क्वायर का मतलब क्या है, पॉजिटिव, मतलब इवन नंबर है ऊपर। एक्सपोनेंट में अगर इवन नंबर हो तो आंसर हमेशा पॉजिटिव आएगा। ठीक है, 529 माइनस 480 सब्ट्रैक्ट करें जी, इनको सब्ट्रैक्ट किया 49 जी। तो 49 क्या है, क्या ये परफेक्ट स्क्वायर है, क्या ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, हाँ जी। सो दिस इज अ परफेक्ट स्क्वायर, गुड, ये परफेक्ट स्क्वायर है, 49 इज अ परफेक्ट स्क्वायर। तो अब 49 जब परफेक्ट स्क्वायर है तो हम इसको, ये किसका स्क्वायर है, 7 का स्क्वायर है, मतलब ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर है ना। अब इसको लिख सकते हैं ग्रेटर देन 0 भी है। तो हमने वहां पढ़ा था, क्या पढ़ा था जी के इसके रूट्स क्या होते हैं, मतलब अब हमने नेचर ऑफ रूट भी बतानी है। परफेक्ट स्क्वायर हो गया, परफेक्ट स्क्वायर आ गया, ठीक है, 7 स्क्वायर। तो नेचर ऑफ रूट बताएंगे, क्या बताएंगे जी, क्या है नेचर ऑफ रूट्स, रैशनल या इररेशनल या इमेजिनरी। इमेजिनरी तो है नहीं क्योंकि ये नेगेटिव नहीं है, ग्रेटर देन 0 है, मतलब रैशनल हो सकते हैं या इररेशनल हो सकते हैं। क्योंकि ये परफेक्ट स्क्वायर है मतलब इसका स्क्वायर रूट रिमूव हो सकता है, तो इसलिए यहाँ जो रूट्स इसके आएंगे वो रैशनल होंगे। कौन से होंगे, रैशनल। लेकिन आप इक्वल होंगे या अनइक्वल, इक्वल सिर्फ एक ही केस है जिसमें इक्वल आएंगे, कौन से, जिसमें डिस्क्रिमिनेंट बी इक्वल टू, डिस्क्रिमिनेंट इक्वल टू 0 हो जाए। डिस्क्रिमिनेंट इक्वल टू 0 होगा तो वहां आपने कहना है जी कि उसके रूट्स इक्वल हैं, वरना उसके रूट्स इक्वल नहीं है, अनइक्वल रूट्स आएंगे। अनइक्वल यानी कि देयर इज ओनली वन केस इन व्हिच रूट्स आर इक्वल, दैट इज व्हेन डिस्क्रिमिनेंट इक्वल टू 0। यहाँ 0 नहीं है, ग्रेटर देन 0 है। तो ये क्या है, रूट्स रैशनल एंड अनइक्वल, रैशनल एंड अनइक्वल आंसर होंगे। तो अब हम वो फाइंड भी करेंगे कि कौन से वो रैशनल और अनइक्वल है जिनकी हम बातें कर रहे हैं। चले फाइंड करते हैं जी कि वो कौन से रूट्स हैं जिनको हम कह रहे हैं जी कि वो रैशनल भी हैं और अनइक्वल भी हैं। अब इसी वैल्यू को सॉल्व करते हैं, इसी इक्वेशन को सॉल्व करते हैं जी। वेरिफिकेशन बाय सॉल्विंग द क्वेश्चंस, फैक्टराइजेशन मेथड से, क्वाड्रेटिक फार्मूले से भी सॉल्व कर सकते हैं, कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड से भी। इसीलिए आप लोगों को बताए हैं, वो सिर्फ कॉपी में लिखने के लिए नहीं है,
यानी कि किसी भी क्वेश्चन के ऊपर अगर वो पॉसिबल है, फैक्टराइजेशन ज़ाहिर है हर एक क्वेश्चन के ऊपर नहीं अप्लाई हो सकती है, अगर अप्लाई हो सकती है तो करें, नहीं हो सकती तो फार्मूला यूज करें, कंप्लीट स्क्वायर मेथड यूज करें। तो 15 इंटू 8 120 माइनस 15 माइनस 8 माइनस 23, मतलब यानी कि हमने इसके रूट बनाए हैं, किसके बनाए हैं, 120 के रूट्स बनाए हैं, 120 के। अब 120 के क्या रूट्स हैं, मतलब यहाँ जो हमने बनाए हैं -15 और -8, अब इन दोनों को ऐड करें तो यू विल गेट -23। -23 अगर आपने एडिशन सीखी हुई है तो कर सकते हैं ना। सो -15 -8 इक्वल टू -23। Here we take common, here we take common, यहाँ भी common। जी व्हाट इज कॉमन, क्या कॉमन है जी, x, यस, यहाँ क्या कॉमन है, यहाँ कॉमन है जी, ठीक है, -8, यस -8 इज कॉमन, नहीं जी कॉमन, x कॉमन, x -15 -8 x -15। अब जब आपके फैक्टर ठीक होंगे तो ये ब्रैकेट के अंदर जो वैल्यू आ रही है ना ये एक जैसी आएगी, x -15 x -15। So x -8 x -15 equal to 0, either x -8 equal to 0 और x -15 equal to 0। अब यहाँ मैं आप लोगों का ज़्यादा वक्त नहीं लूँ क्योंकि ये आप लोग बहुत पहले कर चुके हैं इन चीज़ों को। Now look at these, x equal to 8 x equal to 15। ठीक है, हमने कहा दो आंसर आते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन को जब भी सॉल्व करोगे दो आंसर आपको मिलेंगे। अब वो दोनों आंसर देखें, एक 8 है दूसरा 15 है, रैशनल नंबर्स 8 and 15 आर व्हाट, रैशनल नंबर्स, रियल भी आप इनको कह सकते हैं। एंड अनइक्वल, क्या 8 और 15 इक्वल हैं, नहीं है ना भाई, कैसे इक्वल है, सो 8 and 15 आर अनइक्वल, अनइक्वल और रैशनल भी है, इररेशनल नहीं है, क्योंकि इररेशनल जो होते हैं वो अंडर रूट के अंदर होते हैं, ठीक है, उनका अंडर रूट रिमूव नहीं आ जाता, यहाँ इनके ऊपर अंडर रूट नहीं है। तो x इक्वल टू 8 x इक्वल टू 15, तो ये वो रूट्स हैं जिनके बारे में हमने शुरू में कहा जी कि नेचर ऑफ, पहले हमने नेचर ऑफ रूट्स फाइंड की, डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू आई थी 49 विच इज अ परफेक्ट स्क्वायर। जब वो परफेक्ट स्क्वायर हो गया तो हमें पता चल गया जी कि इसके रूट्स रैशनल हैं, बड़ी काम की बात बताई उसने कि रैशनल हैं और अनइक्वल हैं। तो फिर उसने कहा जी वेरीफाई भी करें कि आप अपने दावे में सच्चे हैं या नहीं, क्या आप कह रहे हैं जी इसके रूट्स रैशनल हैं तो प्रूव करें कि इसके रूट्स रैशनल हैं। तो जब हमने फाइंड किया, सॉल्व किया इसको, तो देखा क्या 8 आया दूसरा 15, सो बोथ आर रैशनल। और फिर दूसरा हमने दावा किया था जी कि ये अनइक्वल है, yes 8 is not equal to 15, so these two roots are unequal, clear, okay। There is another second equation, 2x square plus 3x plus 7 equal to 0, 2x square plus 3x plus 7 equal to 0। अब यहाँ भी हम इसको कंपेयर करते हुए, चूंकि ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है, डायरेक्ट यू कैन कंपेयर इट विद ax square plus bx plus c, so a equal to, जी अब तो आपको आ जाना चाहिए ना यार, क्यों नहीं आ रहा अभी तक आपको, a क्या है 2, b 3, c की वैल्यू 7 आ गई, चलें वेरी गुड, अच्छी बात। तो a इक्वल टू 2, b इक्वल टू 3, c इक्वल टू 7, तो डिस्क्रिमिनेंट क्या है, b स्क्वायर माइनस 4ac, b स्क्वायर माइनस 4ac इज कॉल्ड डिस्क्रिमिनेंट। So b की वैल्यू replace b with 3, minus 4, a replace with 2, c replace with 7, बदल दिया, 3 square minus 4, a with 2, c with 7, c के चेंज कर दिए, a with 7, c with 7, a with 2, 4 4, b with 3, 3 square 9, 4 into 2 8, 8 7s are 56, 9 minus 56 क्या गया, -47, less than 0, roots are
क्या आएंगे? रूट्स आर imaginary roots आएंगे as the discriminant is negative, so therefore roots are imaginary and unequal. Imaginary and unequal देखें जी, हम फाइंड करते हैं कौन से, वेरीफाई भी करते हैं ना, कम वक्त मानता नहीं है कि हम जो कह रहे हैं सच है, कहते जी वेरीफाई करें, बताएं कि वाकई जो कुछ आप कह रहे हैं वो ठीक है। चलिए जी, अभी हम इसको बता देते हैं कि हम अपने जो कहते हैं वो ठीक कहते हैं, ठीक है। मैथ कभी झूठ नहीं बोलता, मैथ बड़ी पाक साफ बुक है, सच्चाई का दस देती है हमेशा, कोई भी चीज इसके अंदर झूठ नहीं है, सब कुछ सच सच लिखा हुआ है, ठीक है। तो b = 3, इसलिए हमारे उस्ताद मोहतरम कहते थे कि मैथ जब पढ़ो तो वुजू होके पढ़ा करो, क्योंकि बड़ी मुकद्दस चीज है ना। मतलब आपको बाल बच्चों को ये बहुत बुरी लगती है, लेकिन एक चीज फैक्ट है कि ये सच्चाई का दर्ज देती है, ये आपको उस झूठे फ्रेम का इसे पाक रखती है, कि आप इसको कोई भी आपको कहीं भी गलत यानी साइड पे नहीं लेके जाएगी। तो -3 + -3² -4 × 2 × 7 डिवाइडिंग में 2 × 2 -3 + -√3², 9, 4 2s are 8, 8 7 are 4। ये वही वैल्यू है जो इसके डिस्क्रिमिनेंट के अंदर हम वहां डिस्क्रिमिनेंट फाइंड किया था, क्या था? -47 -47। कैन वी रिमूव स्क्वायर रूट ऑफ -47? नो, रियल नंबर के अंदर ये नहीं है, रियल नंबर में तो ये नहीं है, इसको आप स्क्वायर रूट ऑफ 47 आइवटा लिख सकते हैं। आइवटा के बारे में भी आके हम पढ़ेंगे, अभी इसमें परेशान ना हो। तो चूंकि स्क्वायर रूट के अंदर नेगेटिव साइन है, तो इसलिए ये इमेजिनरी है। और ये चूंकि दो आंसर आपको आ रहे हैं, एक -3 + स्क्वायर रूट ऑफ -47/4, दूसरा -3 - स्क्वायर रूट ऑफ -47/4, तो ये दोनों अनइक्वल भी हैं। क्या है जी? अनइक्वल रूट्स भी हैं, ठीक है जी। उम्मीद है आप लोगों को ये नेचर ऑफ रूट्स की बात समझ आ गई होगी कि नेचर ऑफ रूट्स हम किसको कहते हैं। मतलब उसके लिए आप सबसे पहले क्या फाइंड करेंगे? डिस्क्रिमिनेंट। डिस्क्रिमिनेंट क्या होता है? b² - 4ac। अब abc क्या है? abc क्या है जी? a is a coefficient of x², noted, and b is a coefficient of x, and c is a constant। c is a constant। तो उसके वैल्यू के अंदर प्लेस करें और फाइंड करें जी नेचर ऑफ रूट्स, जो कि मैंने पीछे आपको बताए हैं कि इसकी क्या आंसर आए डिस्क्रिमिनेंट का, तो हम उसको कौन से कहते हैं, इसका तल्लुक उस सेट के साथ है, ठीक है जी। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी, लाइक करें, शेयर करें और दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज।